बस वो जो कर अभी शेयर करो, वो जो करते हैं हमें मिटाने की बात, वो जो करते हैं हमें मिटाने की बात, शायद हमारे हौसलों से पाकिस्तान जिंदा। अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, अफराद के हाथों में है अकवाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुकद्दर का सितारा। नेशन इज़ द प्राउड ऑफ एवरी नेशन, सो प्लीज स्टैंड स्ट्रेट एंड सिंग इट लाउडली एंड प्राउडली। Honorable Principal, respected teacher, and my dear school fellows, Assalamu alaikum. I am Mahnu Akbar Jan from class 5B. I am happy to join you in celebrating the Defence Day. It is the matter of the great pleasure to me that I am addressing in front of you. We are celebrating the 6th September, mean our Defence Day. On this day, your great army sacrificed itself for your great country and defeat the Hindus' army. We are proud of our army, long live Pakistan. Teacher and my dear fellow students, Assalamu alaikum. I am Usman bin Asif from class 3. Today the topic of my speech is 5 heroes of 1965 Pakistan versus India war. 1965 Pakistan versus India war was the greatest tank battle after Second World War. It was fought by Pakistani army very bravely despite heavy odds. Now the five heroes that I would like to talk about. Major Raza Aziz Bhatti was commissioned to 17th Punjab Regiment. He was awarded with Nishan-e-Aidar for his actions of valor during the Battle of Barkhi in Indo-Pakistani War. Air Commodore Muhammad Mahmood Alam was a Pakistani fighter pilot awarded with Sitar-e-Jurrat, who destroyed five Indian jets in less than a minute. This is a world record till today, not beaten by anyone else. Squadron leader Sarfaraz Rafiq was a Pakistani fighter pilot. He was awarded with Sitar-e-Jurrat for his bravery and courage in Indo-Pakistani War 1965. He was a master pilot. Major General Iftikhar Janjua earned the title of Hero of Run of Kutch after he captured the India part of Run of Kutch as a brigade commander in 1965 Pakistani versus India War. Major General Akhtar Hussain Malik was awarded with Hilal-e-Jurrat. He actively participated in Operation Gibraltar and Operation Grand Slam. These were our five great heroes. May Allah Pak bless them in Jannat Ameen. Long live Pakistan. Pakistan Zindabad. Thank you. Please now we are to come on stage and say something about 6th September. Assalamu alaikum boys. Assalamu alaikum, I am from class 2. Chamunda Bharti Tanko ka Kabristan. Tarikh Nawiz Park Bharat Jang Chamunda Sial Kot mein ladi jane wali tanko ki ladai dusri jang-e-azim ke baad sabse badi tanko ki ladai qarar de. Wo
फौज के साथ चारवा बाजागढ़ी और नखनाल के मकाम पर हमला कर दिया, लेकिन पाक फौज के जवान अपने जिस्मों पर बम बांधकर टंकों के आगे लेट गए और चारवा के चुविंदा के महाज को टंकों दुश्मनों के टंकों का कब्रिस्तान बना दिया। सैकड़ों टंक मलबे का ढेर बन गए। चुविंदा के मकाम पर पाक फौज की क्यादत जनरल टक्का हान कर रहे थे, जिन्होंने हिम्मत बहादुरी शुजात और शुजात के जरिए ना के सियालकोट को बचा लिया, बल्कि भारतीय कमांडरों की जानिब से पाकिस्तान की लाइफलाइन जीटी रोड को काटने की भी ख्वाहिश नाकाम बना दी। शाबाश। नहीं है कोई तेरा नशीबन तख्त सुल्तानी की गुंबद पर, नहीं है कोई तेरा नशीबन तख्त सुल्तानी की गुंबद पर, तू शाही है बसेरा डाल पहाड़ों की चट्टानों पर। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल तत्मईन फॉर 4-6 सितंबर। पाक जाए का तारीखी किरदार, मुल्क की दिफा के लिए पाक जाए का जज्बा भी किसी तो कम ना था। पाक जाए के शहीदों ने इस लड़ाई में लाजवाब किरदार अदा किया। पाक जाए ने 25 सितंबर को भारत के 110 फिजाई अड्डो पठानकोट आदमपुर और इलाड़ा पर भरपूर अंदाज में हमले किए। पठानकोट में फासले ने भारत के 10 तैयारे तबाह किए और मुतादित को नुकसान पहुंचाया। सन 1965 की सदरवा रोजा जंग में फाक जाए के बहादुर सपूतों की बदौलत पीएफ ने मजमुई तौर पर 35 तैयारों को फजा और 43 को जमीन पर तबाह किए, जबकि 32 भारतीय तैयारों को तैयारा शकनगुनों ने निशाना बनाया। इस तरह मजमुई तौर पर भारत के 110 तैयारे तबाह हुए और पाकिस्तान के सिर्फ 19 तैयारे अपने मुल्क के दिफा में काम आए। एक बेटी का नाम मेरे सामने आया तत्मईन, तो कौन बताएगा कि ये लफ्ज पुराने पाक में कहां जगह इस्तेमाल हुआ है? किसी को वो आयत आती है? तत्मईन जो बाकी नाम सामने आए हैं वो तो पहले अशखास के नाम है, तत्मईन एक नाम आया है। तो पूछना ये चाह रहा था कि पुराने पाक में ये लफ्ज कहां पे इस्तेमाल हुआ है? जी बड़े बच्चों में से बड़े बच्चों देखिए, ये जो हमारे पास नया करिकुलम आ रहा है उसमें पूरा पुराने पाक है बड़े बच्चों के लिए, ये बात नहीं मैं आपको बता दूं। मैंने समरी सबको भेजी हुई है कि किस क्लास में कितना पुराने पाक है बातर जुमा। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मईन अल-क़ुलूब, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मईन अल-क़ुलूब। हम अक्सर साथ मिला के पढ़ते होते हैं, मैं जो अल-क़ुलूब अलग कह रहा हूँ तत्मईन अलग पढ़ रहा हूँ। अक्सर का जब हम किरात में पढ़ते हैं तो मिल जाता है तत्मईन अल-क़ुलूब, नल अल-क़ुलूब हम छोड़ देते हैं। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मईन अल-क़ुलूब। क्यों भी साहब सबसे बड़ा अवार्ड मिलिट्री अवार्ड कौन सा है? सबसे बड़ा मिलिट्री अवार्ड
निशान हैदर। ठीक है।